फ्रेंड्स, दिस इज विहान। तो जैसे कि आप सभी को क्लियर है, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट कोड 817 के लिए टाइपिंग टेस्ट शुरू हो चुके हैं। दोस्तों, अगर आप डेली टाइपिंग टेस्ट चाहते हैं जो अभी हमीरपुर बोर्ड में हो रहे हैं, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप्स ज्वाइन कर लेना। पर डे आपको टाइपिंग टेस्ट लेटेस्ट हम अपडेट कर देंगे जो भी हमीरपुर बोर्ड ले रहा है, ताकि आप अपनी स्पीड भी देख सकें, क्योंकि हर रोज़ वीडियो नहीं बना पाऊंगा आप सभी के लिए। क्लियर है कि आज ये टाइपिंग टेस्ट हुआ, आज ये टाइपिंग टेस्ट हुआ, तो इससे बेटर ये है कि आप टेलीग्राम ग्रुप्स को ज्वाइन कर लेना। उसमें आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और अभी दोस्तों एक और मैं चीज़ आपको क्लियर करवा देता हूँ कि 3 स्टेप्स में ये आपका एग्जाम हो रहा है। पर डे 360 स्टूडेंट्स यहाँ पर बुलाए जाएंगे, ठीक है। अब देखिए, यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि हमें जो हमारा जो एक स्टूडेंट था, ठीक है, बहुत ही बढ़िया उनके पेपर्स हुए हैं। ये टाइपिंग टेस्ट काफ़ी अच्छा स्कोर कार्ड रहा है, उसका फीडबैक ऐसा रहा है, ठीक है। अब देखिए, लेकिन जो 2-3 स्टूडेंट्स और थे इसी बैच में, ठीक है, जिसका एक का पेपर जो दोस्तों थोड़ा सा खराब हो गया है। उसका कारण क्या रहा है कि साथ वाला जो उसके साथ कैंडिडेट बैठा था, उसने बोला कि उसको बहुत कम स्पीड आती थी, ठीक है, मतलब कि वो ऐसे ही टक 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 कीबोर्ड के ऊपर उंगली चला रहा था। मतलब डिस्ट्रैक्ट कहीं ना कहीं वो स्टूडेंट्स हुआ है, यानी कि जिसको स्पीड अच्छी थी, मेंटेन उसने अच्छी करके रखी थी, तो साथ में जो स्टूडेंट वहाँ पर बैठा हुआ था उसने उसको बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट वहाँ पर कर दिया। यानी कि आई डोंट नो कि उसको स्पीड उसका टाइपिंग टेस्ट कैसा हुआ कैसा नहीं हुआ, लेकिन फीडबैक ये मिला है कि वो कभी यहाँ देख रहा था, कभी वहाँ देख रहा था, लेकिन ऐसे ही कीबोर्ड पे उंगलियां वो प्रेस कर रहा था और डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश वहाँ पर कर रहा था, ठीक है। तो एक बात आपको मैं यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ कि आपके साथ भी ऐसा हो सकता है, ठीक है, क्योंकि हॉल में काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स वहाँ पर रहेंगे, ठीक है। तो आपने ये चीज़ों के ऊपर ध्यान नहीं देना कि कौन कैसे टाइप कर रहा है और मुझसे ज़्यादा स्पीड निकाल रहा है। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि आपको डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश भी वहाँ पर होती है, ठीक है। तो डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है कि हमसे बेटर ये स्पीड निकाल रहा है और इसका हो जाएगा तो आप भी बहुत फास्ट निकालने की कोशिश करते हो, और क्या होता है कि आप मैक्सिमम मिस्टेक्स वहाँ पर कर देते हैं। स्किप वर्ड आपके काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, कैपिटल लेटर से स्मॉल लेटर, स्मॉल लेटर से कैपिटल लेटर, कुछ भी फिर पता नहीं लगता है और 10 मिनट बहुत कम होते हैं फिर, ठीक है, इस तरह से। तो हो सकता है कि आपके साथ भी ऐसा ना हो, तो मैं आपको ये पहले ही गाइड कर रहा हूँ कि अपने माइंड को ऐसा सेटअप कर लेना कि अगर चाहे जितनी मर्जी टक टक करें, जितना मर्जी फास्ट फिंगरिंग करें, ठीक है, आपने दोस्तों वहाँ पर ध्यान नहीं देना है। आपने जो स्ट्रैटेजी बनाई है उस स्ट्रैटेजी को फॉलो करना है, ठीक है। और बाकी ये जितना भी टाइपिंग टेस्ट है ये आपको टेलीग्राम ग्रुप्स में मिल जाएगा, और पर डे जितने भी हमीरपुर बोर्ड के आने वाले टाइम में टाइपिंग टेस्ट होंगे, क्योंकि हर डे नया ही अपडेट होगा, सभी को मालूम है, ठीक है। तो आपने सिर्फ सिंपली यहाँ पर करना क्या है, टेलीग्राम ग्रुप्स को ज्वाइन कर लीजिए और डेली टू डेली अपडेट्स अब आप लेते रहें, ठीक है। तो यही आपके लिए बेटर मौका रहेगा और ये भी आपको मैं अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो एक छोटी सी नोटिफिकेशन थी, आई होप इंपॉर्टेंट रही होगी आपके लिए, क्योंकि मैं चाहता हूँ, यहाँ पर एचपीजे की आपकी टीम सारी चाहती है कि जितने भी इस वीडियोस को देख रहे हैं, ठीक है, वो सभी अपना टाइपिंग टेस्ट क्रैक करें, ठीक है, क्योंकि मंजिल का एक स्टेप आपने चढ़ लिया, एक स्टेप रहा है, तो इसको किसी भी तरह से फेस आउट करो और डिस्ट्रैक्शन से बच के रहना, ठीक है। तो फिलहाल इसी के साथ जय हिंद, जय हिमाचल।